Okay, guys, welcome back to another video lecture. Today we are going to discuss about another disease that is pertussis or pertussis. ठीक है जी। तो आज हम एक नई डिजीज के साथ आए हैं। इससे पहले हमने मम्स और मीजल्स कर लिए हैं और आज की जो हमारी डिजीज है दैट इज नोन एज pertussis। ठीक है जी। या pertussis। तो pertussis या pertussis से क्या मुराद है? Pertussis and pertussis, we can define it as a disease that is highly contagious. मतलब इसका मतलब ये है कि वो extremely contagious है, एक दूसरे से लगने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं इसके। ठीक है। It is a contagious disease and it is a disease which causes persistent cough in the body। ठीक है। ये मैंने स्लाइड पहले से बना दी हुई है। ठीक है। सो हाउ विल वी डिफाइन इट? वी विल डिफाइन इट एज अ डिजीज दैट इज हाईली कंटेजियस एंड दैट कॉजेस persistent cough स्पेशली इन द चिल्ड्रन। ठीक है। अब persistent cough से क्या मुराद है? persistent cough से मुराद ये है कि एक दो बार कफिंग नहीं करना। मतलब इसका मतलब ये है कि कफिंग करते ही रहना, कफिंग होते ही रहना। ठीक है। और वूपिंग कफ इसको क्यों बोलते हैं? ठीक है। इसको वूपिंग कफ इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें एक खास किस्म का कैरेक्टरिस्टिक आता है पेशेंट में। मतलब एक आम कफिंग वाला पेशेंट होता है तो वो कफिंग करता है। ठीक है। और कफिंग के बाद रुक जाता है, फिर थोड़ी देर बाद कफ हो जाती है, इस तरह। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता। इसमें जब भी आपको कफ होता है, कफ में ये कैरेक्टरिस्टिक होती है कि वो होती रहती है 20 सेकंड के लिए, 30 सेकंड के लिए, और होते होते इतना टाइम गुजर जाता है कि हत्ता कि उस पेशेंट का जो अपना जो होता है ब्रेथ होता है वो शॉर्ट हो जाता है। ठीक है। मतलब उसको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो जाता है, इतना वो कफिंग करता है। और जितने देर तक के लिए वो कफिंग करता है, फिर एकदम से वो एक लंबी सांस लेता है, एक डीप ब्रेथ लेता है। ठीक है। और उस डीप ब्रेथ में एक वुप की आवाज प्रोड्यूस होती है। ठीक है। सो बिकॉज ऑफ दैट वुप साउंड प्रोड्यूस, इसको हम वुपिंग कफ भी कहते हैं। ठीक है। इट इज अ परसिस्टेंट कफ डिजीज और वी कैन ऑल्सो से वुपिंग कफ। ठीक है। स्पेशली इन चिल्ड्रन, क्योंकि चिल्ड्रन बहुत ज्यादा इफेक्ट होते हैं इनमें। ठीक है। अभी तो वैक्सीनेशन आ गई है तो एडल्ट्स में बहुत कम होता है, लेकिन चिल्ड्रन में ज्यादा आता है। ठीक है। So this was how we will define it. We will define it as a contagious disease that causes persistent cough or whooping cough in the children, especially in the children. Okay. Now, what is the cause of this disease? Pertussis is caused by a gram-negative bacteria, which is called Bordetella pertussis. ठीक है। बोर्डोटेला पर्टूसिस एक बैक्टीरिया का नाम है जो खुद एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है और जिसकी वजह से आपको पर्टूसिस डिजीज होती है। ठीक है। तो अब इस लाइन में हमें क्या समझ नहीं आया? हमें ग्राम नेगेटिव का मतलब समझना है। ठीक है। तो ग्राम पॉजिटिव, ग्राम नेगेटिव का नाम आपने बहुत सुना होगा। सो लेट मी मेक अ शॉर्ट डिफरेंस बिटवीन इट। ठीक है। मैं एक छोटा सा डिफरेंशिएशन वाला डायग्राम बनाता हूँ आपके लिए। ठीक है। सपोज दिस इज अ बैक्टीरियल सेल मेम्ब्रेन। ठीक है। ये एक बैक्टीरियल सेल मेम्ब्रेन है और इस सेल मेम्ब्रेन के ऊपर के बाहर एक सेल वॉल पाया जाता है। ठीक है। सो ये भी एक बैक्टीरिया है। अब दूसरा बैक्टीरिया है, उसमें भी एक सेल मेम्ब्रेन है। ठीक है। और उसके बाहर एक सेल वॉल पाया जाता है। ठीक है। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है? इन दोनों में डिफरेंस ये है कि इस बैक्टीरिया का जो सेल वॉल है दैट इज वेरी थिक और इसका जो सेल वॉल था, ठीक है, वो बड़ा थिन था। सो बिकॉज ऑफ दिस कैरेक्टरिस्टिक डिफरेंस, हमने मोटे या थिक सेल वॉल वाले बैक्टीरिया को ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया बोला। वी नेम देम ग्राम पॉजिटिव बिकॉज उनका जो सेल वॉल होता है दैट इज वेरी थिक। ठीक है। तो उसको हमने पॉजिटिव बोला और जो जिनका सेल वॉल पतला होता है, ठीक है, उनको हमने ग्राम नेगेटिव बोला। ठीक है। सो दिस वाज फॉर योर इंफॉर्मेशन के ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव में
फर्क क्या होता है, ठीक है। ये जो आपके पास बैक्टीरिया है, नाउ दिस इज ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया एंड दिस इज ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, ठीक है। तो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में की एक किस्म है दिस बोरोटेला बैक्टीरिया, और दिस कॉजेस प्रोटूसिस डिजीज इन द बॉडी, ठीक है जी। तो ये कॉजेटिव एजेंट के बारे में बात हुई, दिस इज द कॉजेटिव एजेंट नेम, ठीक है। अब ये ट्रांसमिशन कैसे होती है, इट मींस दैट हाउ दिस डिजीज दिस बैक्टीरिया गेट्स इनटू योर बॉडी। आपकी बॉडी में आता कहाँ से, देखिए जी, देयर इज अ इन्फेक्टेड पर्सन, सपोज देयर इज एन इन्फेक्टेड पर्सन, और उस इन्फेक्टेड पर्सन को पर्टूसिस हुआ है, वो कफिंग करता है, स्नीजिंग करता है, छींके मारता है, और यू नो लाइक फ्लू काइंड ऑफ कंडीशन है, और उसको बार बार कफिंग भी हो रही है, तो वो अपने कफ के साथ जो रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स फेंकता है, छोड़ता है, अगर वो रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स किसी दूसरे इंसान के ओरल कैविटी और नेजल कैविटी के थ्रू लंग्स में चले गए, तो उस दूसरे बंदे को भी क्या हो जाएगा, द सेम डिजीज हो जाएगी, क्योंकि वही वायरस जो इस इन्फेक्टेड पर्सन में था अब ट्रांसफर हो गया है किसी दूसरे सामने वाले बंदे में, ठीक है। सो इस तरह का आपका ट्रांसमिशन होता है, और एक बंदे से दूसरा बंदा बीमार हो जाता है, ठीक है। एक और तरह से भी ट्रांसमिशन हो सकती है, सपोज एक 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 बीमार बंदा है, उसने एक छींक मारी और उसकी छींक के एक सरफेस पे लगी, ठीक है, टेबल पे लगी, चेयर्स पे लगी, थिंग्स लाइक दैट, ठीक है। और फिर उसी जगह पर एक हेल्दी इंसान ने हाथ लगाया, ठीक है, उसके ड्रॉपलेट्स जहां पर गिरे हैं उधर हाथ लगाया, और उन्हीं हाथों से फिर खाना शाना खा लिया, तो वो बैक्टीरिया उसके हाथों के थ्रू उसके बॉडी के अंदर चला जाएगा, ठीक है। और बॉडी में कैसे जाता है, बॉडी में किधर जाता है, बॉडी में जाता है तो ये आपका जो रेस्पिरेटरी एयरवे है, ठीक है, मतलब ट्रैकिया है आपका, ठीक है। सो इट सेटल्स डाउन इन द ट्रैकिया, ठीक है। सपोज ये आपके पास एक, ठीक है, ठीक है, दिस इज योर, ठीक है। तो ये आपका अगर मुंह है, ठीक है, तो यहां से आपका खलक होता है, ठीक है, दिस इज योर फेरिंग्स एंड दिस इज योर ट्रैकिया। तो फेरिंग्स के उसमें वॉल्स में ये सेटल हो जाता है, ठीक है। और जब ये सेटल होता है, तो सपोज ये आपके पास आ गया, ठीक है, यहाँ पर ये सेटल हो गया, अब यहाँ पर इसने सेटल हो जाना है, और फिर ये टॉक्सिन्स रिलीज करता है। ये बोर्डोटेला प्रोटूसिस बैक्टीरिया आपके नेजल ट्रेकिया में या फेरिंग्स में स्टिक हो गया, स्टिक होने के बाद ये यहाँ से टॉक्सिन्स रिलीज करता है, और वो टॉक्सिन्स फिर क्या करते हैं, फिर नीचे जाते हैं, ठीक है। तो नीचे फिर क्या होता है, नीचे आपका लंग्स होता है, ठीक है, दिस इज योर वन लंग, ठीक है, एंड दिस इज योर अनदर लंग, ठीक है। तो ये क्या करता है, ये फिर एयरवे के थ्रू इट गोज इनटू योर लंग्स, ठीक है। और लंग्स में जब ये चला जाता है, तो फिर क्या करता है, फिर वहां पर ये कफिंग प्रोड्यूस करता है, ठीक है, कफ प्रोड्यूस करता है। तो ये आपके पास क्या हो गया, इसका ट्रांसमिशन का तरीका हो गया, ठीक है। तो ये आपके पास एक ट्रांसमिशन का तरीका है, इसके थ्रू बैक्टीरिया इंटर्स इनटू योर बॉडी एंड कॉजेस सिम्टम्स, ठीक है। अब जो ये सिम्टम प्रोड्यूस करता है, साइन सिम्टम्स प्रोड्यूस करता है, वो स्टेजेस में आते हैं, मतलब किसी को भी बोर्डोटेला बैक्टीरिया एंटर हुआ उसके बॉडी में, तो एकदम से सिम्टम्स नहीं प्रोड्यूस होते हैं, उनका इंक्यूबेशन पीरियड होता है इस बैक्टीरिया का, तकरीबन 7 to 10 days इनका इंक्यूबेशन पीरियड होता है, जिसमें आपको साइन सिम्टम्स नहीं आते। जब वो इंक्यूबेशन पीरियड मुकम्मल होता है, तो फिर आपको ग्रेजुअली साइन सिम्टम्स आना स्टार्ट हो जाते हैं, और उन साइन सिम्टम्स में कौन से साइन सिम्टम्स आते हैं वो हम स्टेजेस में पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहली स्टेज आती है, फिर कुछ दिन गुजरने के बाद स्टेज 2 आती है, और कुछ दिनों के बाद स्टेज 3 आती है, ठीक है। तो इस तरह एक 20 to 30 days ये साइकिल चलता रहता है, और देन यू ग्रेजुअली रिकवर, ठीक है। सो साइन सिम्टम्स के बारे में पढ़ते हैं जी। साइन सिम्टम्स विल इंक्लूड दिस थिंग्स, ठीक है। स्टेज 1 में क्या होता है, स्टेज 1 को हम कैटारल स्टेज बोलते हैं, ठीक है। इट इज द फर्स्ट एंड स्टार्टिंग स्टेज ऑफ दिस
पर्टूसिस डिजीज, इसमें आपके पास तीन चीजें होती हैं, ठीक है। माइल्ड कफ होता है, माइल्ड कफ से मुराद ये है कि हल्का कफ होता है, ठीक है। अब मैंने लिखाई कर दी है तो मेरा भी नहीं करना चाहता और आपको नजर भी आ जाएगा, खैर है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ इज माइल्ड कफ, माइल्ड कफ मतलब नॉट सो फास्ट, नॉट सो इंटेंस कफ, ठीक है। इसके साथ हल्का माइल्ड फीवर होता है और फीवर के साथ कोराइजा होता है। नाउ व्हाट इज कोराइजा? कोराइजा इज एक्चुअली मेम्ब्रेन इन्फ्लेमेशन ऑफ द नोज, बट क्या मतलब हम उसको रनी नोज कह सकते हैं, ठीक। तो आप कह सकते हैं कि इट इज जस्ट अ रनी नोज, ठीक है। दिस इज योर स्टेज वन। स्टेज वन में सिर्फ ये तीन चीजें होती हैं, और 3 से 4 दिनों के बाद आपको स्टेज टू हो जाता है, ठीक है। और व्हाट हैपेंस इन स्टेज टू? स्टेज टू को हम कहते हैं जी पैरोक्सिस्मल स्टेज। पैरोक्सिस्मल स्टेज इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें पैरोक्सिस्म्स होते हैं, मतलब ये है कि बार बार झटके आते हैं, किस चीज के? इंटेंस कफिंग के। मतलब कफिंग आपकी इतनी शदीद हो जाती है कि उस कफ से आपकी पूरी बॉडी इफेक्ट होती है, ठीक है। इंटेंस कफ बहुत ज्यादा होती है, कंटिन्यूसली आप कफिंग करते रहते हैं, हत्ता कि आपकी अपनी सांस कम पड़ जाती है, ठीक है। आपको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो जाती है और फिर आप सांस पूरी करने के लिए एक डीप ब्रेथ लेते हैं और उस डीप ब्रेथ से एक वुपिंग साउंड प्रोड्यूस होती है, जिसको हम कहते हैं कि जी वुपिंग कफ हो गया है, ठीक है ना। वुपिंग कफ, तो वुपिंग कफ याद रखना है, ठीक है। वुपिंग कफ क्या होती है? खांसते रहना हत्ता के सांस खत्म हो जाए और फिर सांस लेने के लिए एक डीप ब्रेथ लिया जाए। उस डीप ब्रेथ के साथ एक वूपिंग साउंड प्रोड्यूस होती है, उस वूपिंग साउंड की वजह से हम इसको वूपिंग कफ बोलते हैं, ठीक है जी। दिस वाज योर सेकंड स्टेज व्हिच इज नोन एज पैरोक्सिस्मल स्टेज। नाउ द थर्ड स्टेज इज कन्वालेसेंट स्टेज, ठीक है। कन्वालेसेंट स्टेज थर्ड स्टेज होती है। इसमें होता क्या है? इसमें आपके पास जितने भी सिम्टम्स थे ना पहले, मतलब आपको कफ था, फीवर था, आपको स्नीजिंग हो रही थी, रनी नोज हो रहा था, वो सारी चीजें अब किधर जाएंगी? अब ग्रेजुअली आहिस्ता आहिस्ता कम होती जाएगी। मतलब आपको जितने भी साइन सिम्टम्स थे, नाउ दे विल गो डाउन, ठीक है जी। आप ग्रेजुअली रिकवर कर रहे हो, आपकी कफिंग कम हो रही है, आपका रनी नोज और स्नीजिंग वगैरह कम हो रहा है, आपका फीवर कम हो रहा है, तो सारी चीजें आपकी डाउन आ रही हैं और आप रिकवर कर रहे हो, ठीक है जी। तो ये थर्ड स्टेज जो होती है कन्वालेसेंट स्टेज, इट्स बेसिकली अ रिकवरी स्टेज, ठीक है जी। तो रिकवरी स्टेज के बाद आपके पास आप ठीक हो जाते हैं, ठीक है। नाउ इन सारे साइन सिम्टम्स को ट्रीट करने के लिए आप दरमियाने वक्त में क्या ट्रीटमेंट लेते हैं, ठीक है। ट्रीटमेंट इसकी बहुत इजी है और बहुत ही कैरेक्टरिस्टिक ट्रीटमेंट है, नहीं कोई कॉम्प्लिकेशन इसमें इतनी ज्यादा नहीं आती, ठीक है। आप मैक्रोलेट्स देते हैं। मैक्रोलेट्स आपको पता है कौन से ड्रग्स होते हैं, ठीक है। दीज आर द सेम ड्रग्स ऑफ एजिथ्रोमाइसिन, ठीक है। एजिथ्रोमाइसिन इसमें आ जाती है, आपके पास क्लेरिथ्रोमाइसिन आ जाती है, ठीक है। क्लेरिथ्रोमाइसिन आ जाती है, ठीक है। और इसी तरह एरिथ्रोमाइसिन, ठीक है, थिंग्स लाइक दैट, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो होती है ना, ड्रग्स जो होती है ना, वो इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं आप। और वो आप क्या करते हैं, वो आपकी कफिंग को भी डिक्रीज कर देते हैं, आपके इन्फेक्शन, सुपरफिशियल निमोनिया वगैरह को सब कुछ डिक्रीज करते रहते हैं, ठीक है। और कुछ दिनों बाद आप ठीक हो जाते हैं। सो दिस वाज योर मैक्रोलेट्स। अब कोई बंदा मैक्रोलेट्स नहीं इस्तेमाल कर सकता, ही हैज सम काइंड ऑफ एलर्जी एंड सम काइंड ऑफ वी कैन से, अगर उसको उस ड्रग की इफेक्ट, मतलब उसको इतनी इफेक्ट नहीं आ रही उस ड्रग से, तो आप दूसरी ड्रग इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी ड्रग में आपके पास आती है जी ट्राइमेथो ट्राइमेथोप्रिम, ठीक है जी, ये एक ड्रग होती है। और इसके साथ होती है जी सल्फा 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 मैक्सजोल, सल्फा मैक्सजोल, ठीक है जी। आई होप आई हैव रिटन दिस करेक्ट, व्हाटएवर, ठीक है जी। ये आपके पास सल्फा मैक्सोजोल इस्तेमाल हो सकती है, ठीक है। ट्राइमेथोप्रिम फिर इसके बाद इस्तेमाल कर सकते हैं अगर किसी को ये वाली ड्रग्स इफेक्ट नहीं दे रही, ठीक है। सो यू कैन यूज दीज ड्रग्स, बट यूजुअली इट गेट्स ट्रीटेड, इतना मसला नहीं होता, ठीक है जी। तो ये तो इसकी ट्रीटमेंट हो गई। फॉर एग्जाम्पल, अगर इसकी ट्रीटमेंट ट्रीटमेंट तो तब होती है ना जब आपके पास डिजीज हो जाए,
तो डिजीज को होने से कैसे बचा सकते हैं? डिजीज को होने से हम बचा सकते हैं थ्रू द यूज ऑफ वैक्सीन, ठीक है जी। तो इसमें यहाँ पर कौन सी वैक्सीन इस्तेमाल होती है? DPT इज अ वेरी फेमस इंजेक्शन जो बच्चों को बचपन में हिफाजत के तौर पे लगवाई जाती है, जिसको हम हिफाजती टीके भी बोलते हैं। हिफाजती टीकों में इनको DPT इंजेक्शन लगवाता है। इस DPT इंजेक्शन में आपके पास 3 डिजीज या 3 बीमारियों के खिलाफ हिफाजत है। इसको हम DPT वैक्सीन बोलते हैं। D फॉर डिफ्थेरिया डिजीज, P फॉर पर्टूसिस एंड T फॉर टेटनस डिजीज, ठीक है। इन तीनों डिजीज के खिलाफ आप ये वैक्सीन इस्तेमाल कर सकते हैं, और वैक्सीन इस्तेमाल करके आप अपने बच्चों को बचपन से ही हिफाजत पहुंचा सकते हैं, ठीक है जी। सो दिस इज हाउ प्रिवेंशन इज डन। एंड कॉम्प्लिकेशन के बारे में अगर बात करें, कॉम्प्लिकेशन क्या होती है जी? कॉम्प्लिकेशंस कहते हैं पेचीदगियों को। अक्सर औकात आपको डिजीज थोड़ी बहुत होती है, लेकिन वो बढ़ती जाती है और उससे कोई और चीज बन जाती है, तो इसको हम कॉम्प्लिकेशन बोलते हैं, ठीक है। कॉम्प्लिकेशन यहाँ पर क्या हो सकती है? कॉम्प्लिकेशन यहाँ पर हो सकती है जी, सबसे मोस्ट कॉमनली जो आपके पास कॉम्प्लिकेशन है दैट इज नमोनिया, ठीक है जी। नमोनिया, बैक्टीरियल नमोनिया है। आपको ऑलरेडी क्या है, बोर्डोटेला पर्टूसिस बैक्टीरिया आपकी चेस्ट में एंटर हो गया है और वो कफिंग कर रहा है, तो हो सकता है कि वो वहां पर और बैक्टीरिया को इनवाइट करके सुपरफिशियल बैक्टीरियल निमोनिया बनाए, ठीक है जी। तो निमोनिया हो सकता है आपको जो सबसे ज्यादा नजर आता है। इसके अलावा हमें कौन सी चीजें नजर आती हैं? शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो सकता है, ठीक है जी। सिवियर शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। थोड़ी बहुत नहीं, जिसको आप कह सकते हैं सिवियर शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो सकती है। तो ये दोनों चीजें हो सकती हैं कॉम्प्लिकेशंस में। इसके अलावा कॉम्प्लिकेशन में आप यू कैन आल्सो ऐड मेनिनजाइटिस, ठीक है जी। मेनिनजाइटिस भी ऐड कर सकते हैं। मेनिनजाइटिस यू नो इज द इन्फ्लेमेशन ऑफ मेनिनजीज, तो ये भी ऐड हो सकती हैं, ठीक है जी। तो दिस वाज योर टॉपिक फॉर टुडे, और आई होप यू have understood what is meant by pertussis, और pertussis की डेफिनेशन क्या है, pertussis हेल्थ की कॉजेटिव एजेंट क्या है, pertussis की ट्रांसमिशन कैसे होती है आपकी बॉडी में, और साइन सिम्टम्स क्या है pertussis के, और आप डायग्नोसिस कैसे बनाते हैं, ठीक है। डायग्नोसिस के बारे में हमने बात नहीं की, लेकिन वी विल, इट वाज इम्पोर्टेंट, बट we can easily diagnose with clinically एंड serology, ठीक है जी। serology करके आप कर सकते हैं, ठीक है। CBC करके आपको पता चल सकता है जी न्यूट्रोफिल्स रेज है कि नहीं रेज, तो उससे आप पता लगा सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज यू कैन डू इट क्लिनिकली फ्रॉम द क्लिनिकल सिम्टम्स। एंड अदर देन देयर इज द ट्रीटमेंट के बारे में हमने बात की, और कॉम्प्लिकेशन के बारे में भी हमने बात की, ठीक है जी। तो दिस वाज योर टॉपिक, एंड आई होप यू अंडरस्टूड, और ये चीजें भी आपने पढ़नी है, ठीक है जी। डिफरेंस बिटवीन ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया एंड ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, और यू आल्सो हैव टू रिमेम्बर, मैंने यहाँ पर क्या बात की थी? मैंने यहाँ पर ट्रांसमिशन के बारे में बात की थी, ठीक है जी। जो बैक्टीरिया होता है वो कहाँ पर सेटल होता है? वो सेटल होता है आपके पास यहाँ पर, ठीक है जी। इट सेटल्स राइट हियर, ये आपके पास वो बैक्टीरिया होता है, ठीक है जी। सो दिस वाज टुडेस टॉपिक. Thank you very much for listening, and see you in another video lecture. Thank you very much.